साथियों, जब पूरा शहर सो रहा था तब एक गरीब लड़का खाली सड़क पर निकलता है। यह लड़का खतरनाक 3D पेंटिंग बनाने में माहिर है। आज वह कुछ ऐसा बनाना चाहता है जिसे देखकर लोग डर जाएं। वह घर से कोयला और सफेद रंग लेकर आता है और सड़क पर पेंटिंग शुरू करता है। 2 घंटे की मेहनत के बाद सड़क पर ऐसा ब्रिज बन जाता है जो बिल्कुल असली लगता है। सुबह होते ही लोग आते हैं और पुल देखकर डर के मारे रुक जाते हैं। तभी लड़का बताता है कि यह सिर्फ पेंटिंग है। सब हैरान रह जाते हैं और लड़का खुशी से मुस्कुरा उठता है। फिर भी आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया?